हेलो दोस्तों, तो आज हमारे यहाँ बारिश हुई है। ठंड में बारिश होना यानी कि मौत की घाटी। बहुत ही ज्यादा ठंड पड़ रही है। मैं तो बिस्तरों से अभी उठा हूँ, जैसे ही बाहर निकला ये जैकेट पहन के आया हूँ। आप भी कुछ पहन के रखिए और सावधान रहिए, अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिए। और आपके क्षेत्र में कैसी बारिश है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और मैं देखिए यहाँ पे मेरे बकरियों को चार रहा हूँ। मैंने चारा लेके आया था और मैंने इसको चार रहा हूँ, क्योंकि इनको भी तो कूड़ क्या बोले।